तो ये है दुनिया का सबसे ठंडा महाद्वीप अंटार्कटिका। अंटार्कटिका दुनिया का सबसे ठंडा महाद्वीप है। यहाँ का तापमान -90 डिग्री तक गिर जाता है। यहाँ का 98% क्षेत्र बर्फ से ढका हुआ है और बर्फ की मोटाई कई जगहों पर 4 किलोमीटर तक होती है। और सबसे खास बात, दुनिया का 70% ताज़ा पानी इसी बर्फ में जमा हुआ है। यहाँ इंसान स्थायी रूप से नहीं रहते, सिर्फ वैज्ञानिक रिसर्च के लिए आते हैं। सर्दियों में यहाँ की हवा 320 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से दौड़ती है। अंटार्कटिका को हवाओं का घर भी कहा जाता है। यहाँ पे सबसे प्रसिद्ध जीव है एम्परर पेंगुइन, सील और ब्लू व्हेल। यहाँ बारिश लगभग नहीं होती, इसलिए इसे ठंडा रेगिस्तान कहते हैं। और रात के टाइम यहाँ पे कई बार अरोरा दिखता है।